ओम शांति। इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑफ वीसीडी नंबर 567, क्लैरिफाइड ऑन 7 दिसंबर 2006 एट टीपीजी आंध्र प्रदेश। ओम शांति। आज का प्रातः क्लास है 11 जून 1967। टुडेज मॉर्निंग क्लास इज डेटेड 11th June 1967। रिकॉर्ड चला है, आखिर वो दिन आया आज। The record played is finally that day has come today. बच्चों ने गीत सुना। The children listened to the song. आखिर विश्व पर शांति का समय आ गया। Finally, the time of peace in the world has come. सब कहते हैं कि विश्व पर शांति कैसे हो। Everyone asks, how will there be peace in the world? फिर जो इस प्रश्न का जवाब देते हैं, राय देते हैं, उनको इनाम मिलता है। Then, those who answer this question or give an advice receive an award. नेहरू भी विश्व शांति के लिए राय देते थे। नेहरू also used to give advice for world peace. अब नेहरू के राय देने के बावजूद भी विश्व में शांति तो नहीं हुई। Well, despite Nehru giving his advice, there hasn't been peace in the world. वो सिर्फ राय दे करके चले गए। He just gave advice and went away. अभी तुम बच्चों की बुद्धि में है। Now, you children have in your intellect. कि कोई समय सृष्टि में था जबकि सुख शांति पवित्रता सब थी। There was a time in the world when there was everything, happiness, peace and purity. और अभी वो सुख शांति पवित्रता नहीं है। In addition, there isn't that happiness, peace and purity now. और अभी वो होने वाली है। Now it is going to be there. चक्र तो फिरता रहेगा। The cycle will definitely keep rotating. ये बातें संगम युगी ब्राह्मणों की बुद्धि में है। The confluence age Brahmins have these concepts in their intellect. कलयुगी मनुष्यों की बुद्धि में नहीं है कि शांति के बाद फिर अशांति और अशांति के बाद शांति की दुनिया आती है। The Iron Age human beings don't have it in their intellect that the world of restlessness comes after the world of peace and the world of peace comes after the world of restlessness. कलयुगी मनुष्यों की बुद्धि में है तांबा और लोहा। There is copper and iron in the intellect of the Iron Age human beings. और तुम्हारी बुद्धि में अभी सोना है। Whereas there is gold in your intellect now. सोना अर्थात सच्चाई। गोल्ड मीन्स ट्रूथ। तुम्हारी बुद्धि सोने की है। योर इंटेलेक्ट इज ऑफ गोल्ड। तुम जानते हो कि भारत फिर से सोने का बनने वाला है। यू नो दैट भारत इज गोइंग टू बिकम ऑफ गोल्ड अगेन। और भारत को ही गोल्डन वर्ल्ड कहा जाता था। And Bharat itself was called the golden bird. बल महिमा तो करते हैं परंतु सिर्फ कहने मात्र करते हैं। Though they praise it just for the sake of saying. वो तो अभी प्रैक्टिकल पुरुषार्थ कर रहे हो। Now you are making पुरुषार्थ in practice. गोल्डन दुनिया में जाने के लिए। To go to the golden world. तुम जानते हो यू नो
कि बाकी थोड़े रोज है, सारी नरक की बात भूल जाएगी। There are few days left. You will forget everything about hell. बुद्धि से भी नरक की दुनिया भूल जाएगी। You will forget the world of hell through the intellect. और प्रैक्टिकल में भी ये दुनिया खलास हो जाएगी। And this world will be destroyed in practice too. दुख की बातें ही भूल जाएगी। You will forget the very concepts of sorrow. तुम्हारी बुद्धि में अभी सुख के दिन सामने खड़े हैं। Now the days of joy are standing ahead in your intellect. पहले बुद्धि से बुलाना होगा। Will you have to forget it through your intellect first? या पहले दुख की दुनिया प्रैक्टिकल में भूलेगी? Or will you forget the world of sorrow in practice first? क्या होगा? What will happen? पहले तो आत्मा मन बुद्धि रूपी कही जाती है। First, the soul is certainly called the one with mind and intellect. आत्मा पहले चेंज होगी। The soul will change first. भले दुख की दुनिया रहे। Even though there is the world of sorrow, तो भी आत्मा सुख शांति में महसूस करे। The soul should experience itself to be staying in happiness and peace. बुद्धि का ऐसा डब पड़ जाना चाहिए। There should be such an influence of the intellect. जैसे आगे विलायत से आते थे तो समझते थे कि अब बाकी थोड़ा समय है पहुंचने में। Just like when they used to come from foreign countries earlier, they used to think that there is little time left to reach homeland. क्योंकि आगे तो विलायत से आने में बहुत समय लगता था। It is because earlier it used to take a lot of time to come from the foreign countries. अभी तो एरोप्लेन में जल्दी पहुंच जाते हैं। Now you certainly reach soon by aeroplane. तुम्हारा भी ये बुद्ध रूपी एरोप्लेन है। Yours is also an aeroplane like intellect. तुमको अब ईश्वरीय बुद्धि मिली है। Now you have received an ईश्वरीय intellect. अभी तुम बच्चे जानते हो। Now you children know. कि हमारे सुख के दिन आए कि आए। इसके लिए हम पुरुषार्थ करते हैं। Our days of happiness for which we make पुरुषार्थ are here. बाबा ने पुरुषार्थ भी बहुत सहज बताया है। बाबा हैज ऑल्सो मेंशन्ड वेरी इजी पुरुषार्थ। नाम ही है सहज राजयोग। द वेरी नेम इज इजी राजयोग। रामा अनुसार कल्प पहले मुआफिक सहज है। इट इज इजी लाइक दैट ऑफ द प्रीवियस साइकिल अकॉर्डिंग टू द ड्रामा। ये बात तो सर्टेन है। दिस इज सर्टेन कि तुम देवी देवता थे। दैट यू आर डीटीज। देवताओं के कितने ढेर के ढेर मंदिर बने हुए हैं। There were so many temples of the deities built. वो यादगार है। They are the यादगार। बच्चे जानते हैं कि मंदिर आज फिर टूट जाते हैं। Children know that temples etc. are destroyed. बनाते ही जाएंगे जब तक कि ये पता पड़े। They will continue to build them until they come to know ये महाभारी महाभारत लड़ाई सामने खड़ी है। That the massive war of Mahabharat is standing ahead. तुमको तो पता पड़ गया है। You have certainly known it. तो तुमने मंदिर आज बनाने में इंटरेस्ट छोड़ दिया है। So you have lost interest in building temples etc. अब तुम तो अपने घर बार को ही लक्ष्मी नारायण का मंदिर बनाने में लगे हुए हो। Now you are working on making your household itself into the temple of Lakshmi Narayan. ये स्थूल मंदिर आदि सब टूट जाएंगे। These physical temples etc. will all be destroyed. मंदिर मस्जिद गिरजाघर गुरुद्वारे सब चलने लग पड़ेंगे। All the temples, mosques, churches, gurudwaras will collapse. परंतु जब ये बातें समझेंगे
हाउएवर व्हेन दे अंडरस्टैंड दीज कॉन्सेप्ट्स तब बनाना बंद करेंगे दे विल स्टॉप बिल्डिंग देम अभी तो तुम्हारे सिवाय कोई को पता ही नहीं है नाउ नो वन एक्सेप्ट यू नोज इट तुम तो जानते हो कि ये मंदिर आदि बना करके क्या करेंगे यू डू नो वॉट यू विल डू बाई बिल्डिंग दीज टेम्पल्स एटसेट्रा तुम बच्चे अभी ईश्वरीय नॉलेज ले रहे हो यू चिल्ड्रन आर टेकिंग द ईश्वरीय नॉलेज नाउ तो ईश्वरीय नॉलेज की तुम अथॉरिटी हो सो यू आर द अथॉरिटी ऑफ द ईश्वरीय नॉलेज कहा भी जाता है परम पिता परमात्मा सर्वशक्तिमान ऑलमाइटी अथॉरिटी इट इज ऑल्सो सेड इट इज द वन फादर अलोन हु इज द सुप्रीम फादर सुप्रीम सोल द ऑलमाइटी अथॉरिटी वो तो एक ही बाप है तुम भी ज्ञान की अथॉरिटी हो यू आर ऑल्सो द अथॉरिटी ऑफ नॉलेज वो तो है भक्ति की अथॉरिटी दे आर द अथॉरिटीज ऑफ भक्ति ज्ञान की अथॉरिटी बाप को कहा जाता है द फादर इज कॉल्ड द अथॉरिटी ऑफ नॉलेज ऑलमाइटी अथॉरिटी द ऑलमाइटी अथॉरिटी तुम बच्चे नंबर वार पुरुषार्थ अनुसार ऑलमाइटी अथॉरिटी के बच्चे बने हो न्यू चिल्ड्रन हैव बिकम द चिल्ड्रन ऑफ द ऑलमाइटी अथॉरिटी नंबर वाइज अकॉर्डिंग टू योर पुरुषार्थ तुमको सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान है यू हैव द नॉलेज ऑफ द बिगिनिंग द मिडिल एंड द एंड ऑफ द वर्ल्ड जानते हो यू नो कि अभी हम पुरुषार्थ करते हैं बाप से वर्षा पाने का Now we make the purusharth to receive the inheritance from the father. वो गुरु लोग भक्ति की अथॉरिटी है Those gurus are the authorities of bhakti. तो सबको भक्ति की बातें सुनाती रहती है So they keep narrating the concepts of bhakti to everyone. और तुम ज्ञान की अथॉरिटी हो तो ज्ञान ही सुनाते हो And you are the authority of knowledge. So you just keep narrating knowledge. अभी भक्ति मुर्दाबाद Now, भक्ति becomes मुर्दाबाद और ज्ञान जिंदाबाद हो रहा है एंड नॉलेज इज बिकमिंग जिंदाबाद ये अक्षर भी तुम निश्चय से कहते हो यू से इवन दिस विद फेथ जो निश्चय से कहते हैं अलग से कहते हैं कि ज्ञान जिंदाबाद होना है Those who say it with faith, with pride, that knowledge has to become Zindabad. Bhakti Murdabad hoti hai. And Bhakti is Murdabad. Unko kahenge nischay buddhi. They will be called the ones with the faithful intellect. Sati mein bhakti hoti nahi hai. Wahan to pujari ek bhi nahi hoti. There isn't bhakti in the golden age. There isn't even a single worshipper there. Jo bhi hai sab pooji hi pooji. All those who are there are just worship worthy. Aadha kalp hote hai pooji. You are worship worthy for half a cycle. Aur aadha kalp hote hai pujari. And worshippers for the other half. Bharatvasiyon ke liye ye pooji aur pujari ki baat hai. The concept of being worship worthy and worshippers is for the Bharatvasis. Jab pooji the to swarg tha. When they were worship worthy, there was heaven. Jab pujari bante to Bharat narak kaha jata hai. When they become worshippers, Bharat is called hell. Tum bacche abhi practical life bana rahe ho. You children are reforming your life in practice. So bhi number var purushartha anusar. That too, you are doing it number wise according to the purusharth. Jo abbal number mein purushartha karne wala group hai, wo pehle in baaton ka anubhav karega. The group that makes purushartha first will experience these things first. Tum sabhi ko samjhate rehte ho. You explain to everyone. और वृद्धि को भी पाते रहते हो And you keep making progress as well. ड्रामा में पहले से ही नूद थी It was already recorded in the drama. और ड्रामा ही तुमसे पुरुषार्थ कराते हैं
In addition, drama itself enables you to make purusharth. तुम पुरुषार्थ करते रहते हो. You keep making purusharth. जानते हो. You know. कि ड्रामा में हमारा अविनाशी पार्ट है. We have an imperishable part in the drama. और धर्मों का अविनाशी पार्ट नहीं है. The followers of other religions don't have an imperishable part. हम 84 जन्म लेते हैं. We have 84 births. और धर्मों में कन्वर्ट होने वाले 84 जन्म नहीं लेते. Those who convert to the other religions don't have 84 births. दुनिया इन बातों को क्या जाने? How will the world know about these concepts? हमारा ड्रामा में ऑल राउंड पार्ट है. We alone have an all-round part in the drama. जो कहेंगे वही समझेंगे. Those who say this themselves will understand. कि कैसे हमारा इस ड्रामा में पार्ट है. How they have part in this drama. ये सृष्टि का चक्र तो फिरता ही रहता है. This cycle of the world definitely keeps rotating. ये वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी तुम्हारे सिवाय और कोई को पता नहीं. No one else except you knows the history and geography of the world. जानते भी नहीं है कि ऊंची से ऊंची कौन है. They don't even know who the highest of the high is. ऋषि मुनि आदि भी कहते थे कि हम नहीं जानते. The sages, saints, etc. also used to say, we don't know it. नीति नीति कहते आए. They have been saying, नीति नीति. That is, we don't know the beginning, middle and end of the world. अभी तुम बच्चे तो जानते हो. Now, you children do know it. जानते हो कि वो रचयिता बाप है. You know, he is the creator father. और हमको पढ़ाए रहे. And he is teaching us. वो तो सिर्फ पूछते हैं. दे जस्ट ask. कि तुम रचयिता को जानते हो. डू यू नो द क्रिएटर. भक्त लोग पूछते हैं और गुरु लोग कह देते हैं नेति नेति. द डिवोटीज ask एंड द गुरुज रिप्लाई नेति नेति. और तुम बच्चों को तो वो रचयिता बाप पढ़ाते हैं. इन एडिशन दैट क्रिएटर फादर टीचेस यू चिल्ड्रन. ये भी बाबा ने बार बार समझाया है. Baba has repeatedly explained this too. कि यहाँ पर जब भी बैठते हो तो ये खास ध्यान रखना है कि देह अभिमानी होकर के बैठना. Whenever you sit here, you should pay special attention to it that you have to sit being soul conscious. आत्माभिमानी होकर के बैठेंगे. If you sit becoming soul conscious, तो बुद्धि में बैठेगा कि एक बाप ही राजयोग सिखा सकते हैं. इट विल सिट इन योर इंटेलेक्ट. ओनली वन फादर कैन टीच राजयोग. वो हमारे अंदर की बात बाप जानते हैं. जो रूहों का बाप है. द फादर ऑफ द सोल्स नोज वॉट इज इनसाइड अस. वो रूहों का बाप अंतर्यामी है. That father of the souls is Antaryami. That is, the one who knows the inner thoughts or feelings of others. क्योंकि जन्म मरण के चक्र में नहीं आता. It is because he doesn't come in the cycle of birth and death. बाप कहते हैं. The father says. जब कहते हैं तो साबित होता है कि साकार के रूप में कहते हैं. When he says, it is proof that he says in a corporeal form. कहते हैं कि मैं thought reader नहीं हूँ. He says, I am not a thought reader. निराकार बाप, बिंदु बिंदु आत्माओं का बाप, उसको भी thought read करने की जरूरत नहीं है. The incorporeal father, the father of the point souls, doesn't need to read thoughts either. एक एक के अंदर को जान करके भी क्या करेंगे. What will he do also by knowing what is inside each and every one? इतनी बड़ी दुनिया है. It is such a big world. किसको किसको बैठ करके रीड करता रहूंगा. Who all will I sit and read?
मैं तो आता ही हूँ पतितों को पावन बनाने के लिए. आई सर्टेनली कम टू प्यूरिफाई द इम्प्योर वंस. जानता हूँ. आई नो. ये सब पतित दुनिया में सब पतित हैं. एवरीवन इज इम्प्योर इन दिस इम्प्योर वर्ल्ड. और पावन दुनिया में सब पावन होंगे. Whereas everyone will be pure in the pure world. मेरा पार्ट इस पतित दुनिया में है. आई हैव माई पार्ट इन दिस इम्प्योर वर्ल्ड. पावन दुनिया में मेरा पार्ट नहीं है. आई डोंट हैव माई पार्ट इन द प्योर वर्ल्ड. ड्रामा में जो मेरा पार्ट है वो ही पार्ट में बजाता हूँ. आई प्ले द वेरी पार्ट आई हैव इन द ड्रामा. बाकी मैं कोई थॉट रीडर नहीं हूँ. एज फॉर द रेस्ट आई एम नॉट एनी थॉट रीडर. बताता हूँ कि मेरा क्या पार्ट है और तुम्हारा क्या पार्ट है. आई टेल यू व्हाट माय पार्ट इज एंड व्हाट योर पार्ट इज. 1167 वाणी का दूसरा पेज. सेकेंड पेज ऑफ द वाणी डेटेड 11/6/1967. तुम्हारा जो पार्ट है वो तुम बजाए रहे हो. यू आर प्लेइंग योर पार्ट. तुम ये नॉलेज सीख करके औरों को सिखाते हो. यू स्टडी दिस नॉलेज एंड टीच अदर्स. मेरा तो पार्ट ही है पतितों को पावन बनाना. माई वेरी पार्ट इज टू प्यूरिफाई द इम्प्योर वंस. और ये पतित पावन की बात भी तुम जानते हो. एंड इट इज यू हु नो दिस फैक्ट ऑफ द प्यूरिफायर ऑफ द इम्प्योर वंस. दुनिया नहीं जानती. The world doesn't know it. तुम पतित से पावन बनते हो तो तुम जानते हो. You become pure from impure, so you know it. तुम ऑलराउंड पार्टधारी हो ना. You are an all-round actor, aren't you? तो तुम्हारी बुद्धि में बैठता है. So it sits in your intellect. जो ऑलराउंड पार्टधारी नहीं है वो पूरे पतित नहीं बनते और पतित से पूरे पावन भी नहीं बनते. Those who aren't all-round actors, they neither become completely impure nor do they become completely pure from impure. वो पतित पावन बाप को बुलाते भी नहीं है. They don't even call the father the purifier of the impure ones. जो पतित से पावन बनते हैं वो ही बुलाते हैं. Those who become pure from impure themselves call him. तुम तो तिथि तारीख आदि सब कुछ जानते हो. You know everything, the date, day, etc. दुनिया में कोई थोड़े ही जानते हैं. Certainly, no one else in the world knows it. तुमको बाप सिखाए रहे हैं. The father is teaching you. फिर ये जब चक्र पूरा करेंगे तब ही बाप आवेंगे. The father will come only when you complete this cycle. इस समय जो सीन चल रहा है वो कल्प के बाद चलेगा. The scene played now will be played after a cycle. एक सेकंड ड्रामा का नहीं मिल सकता दूसरे से. No second of the drama can match with another. ये नाटक फिरता ही रहता है. This drama keeps rotating. तुम बच्चों को बेहद के नाटक का पता है. You children know the unlimited drama. फिर भी तुम बार बार भूल जाते. Still, you forget the father again and again. बाप कहते तुम सिर्फ याद करो. The father says, just remember. कि हमारा बाबा बाबा है. That your बाबा is बाबा. वो टीचर भी है. वो हमारा गुरु भी है. He is the teacher as well as your guru. ये बात बुद्धि में पक्की बैठ जानी चाहिए. This fact should sit firmly in your intellect. कि हमारा एक ही बाप है, एक ही टीचर है और एक ही गुरु है, वो भी सुप्रीम है. That your father, the teacher, as well as the guru is the same. That too, he is supreme. तो तुम्हारी बुद्धि उस तरफ चली जानी चाहिए. So, your intellect should go towards him. आत्मा खुश होती है बाप की महिमा सुन करके. The soul becomes happy listening to the father's praise. जो आत्म की स्थिति वाले बच्चे हैं
उनकी खुशी बढ़ती जाती। द हैप्पीनेस ऑफ द चिल्ड्रन विद द सोल कॉन्शियस स्टेज कीप्स इंक्रीजिंग। आत्म की स्थिति में नहीं है, इफ दे आरंट इन द सोल कॉन्शियस स्टेज, तो खुशी महसूस नहीं होती। दे डोंट एक्सपीरियंस हैप्पीनेस। सब कहते हैं हमारा बाबा है। एवरीवन सेज ही इज आवर बाबा। वो पतित पावन सतगुरु है। He is the purifier of the impure ones, the Sadguru. वो सच्चा ही सच्चा है। He is true and only true. सच्चा बाप ही आकर के सच्चे खंडे स्थापन करते हैं। The true father himself comes and establishes the land of truth. बाकी दुनिया में तो सब झूठ ही झूठ। All others are false and only false in the world. जो झूठे हैं, वो सच्चे खंडे की स्थापना नहीं कर सकते। The false ones can't establish the land of truth. पढ़ाई भी सच्ची है। The study is also true. और पूरी पढ़ाई पढ़ाते हैं। In addition, he teaches the complete study. ऐसे नहीं अधूरी पढ़ाई पढ़ा करके छोड़ जाएंगे। It isn't that he will teach incompletely and go away. उन मनुष्यों की पढ़ाई तो अधूरी है। The study of those people is incomplete. वो सब पढ़ाई से संपूर्ण दुनिया बन नहीं सकती। The complete world can't be established through that study. तो तुम बच्चों की बुद्धि में कितनी खुशी होनी चाहिए। So, you children should be so happy with your intellect. बड़ी परीक्षा पास करने वालों की बुद्धि में जास्ती खुशी रहती है। Those who pass high examinations are happier with their intellect. तुम तो कितनी ऊंची पढ़ाई पढ़ते हो। You certainly study such a high study. तो तुमको कितनी कापारी खुशी, कापारी नशा रहना चाहिए। So you should have such extreme happiness, extreme elation. भगवान बाबा बेहद का बाप हमको पढ़ा रहे। God, Baba, the unlimited father is teaching us. तुम्हारे तो रोमांच खड़े हो जाने चाहिए। In fact, you should feel thrilled. ये वही गीता का एपिसोड रिपीट हो रहा है। जैसे गीता को हम 63 जन्म पढ़ते आए। The episode of the same Gita which we have been studying for 63 births is repeating. और तुम्हारे सिवाय किसी को पता भी नहीं है कि शास्त्रों में कल्प की आयु बढ़ाई दी है। And no one except you knows that the age of the cycle has been increased in the scriptures. तुम्हारी बुद्धि में अभी सारी 5000 वर्ष की चोरी चक्कर खाती है। The entire story of 5000 years goes on in your intellect now. इसको सुदर्शन चक्रधारी कहा जाता है। This is called being Swadarshan Chakradhari. हाँ, ये बात जरूर है। Yes, this is certain. ये बच्चे कहते हैं बाबा हमको तूफान बहुत आते हैं। That the children say, Baba, we are hit by a lot of storms. उन तूफानों की चक्करी में हम भूल जाते हैं। We forget you because of those storms. Baba bandar khate hain. Baba feels astonished. Are? Tum kisko bhul jate ho? Whom do you forget? Baap, jo tumko sare kalp mein ek hi baar milta hai. Aur aakar ke tumko double sir tajdhari banata hai. Vishwa ka malik banata hai. Unke liye tum kehte ho ki hum bhul jate hain. The father, whom you find only once in the entire cycle, and who comes and makes you into doubled crowned ones, the masters of the world, you say for him that you forget him. दूसरे किसी को तो नहीं भूलते हो? You certainly don't forget anyone else. स्त्री, बाल, बच्चे, काका, चाचा, सब याद आते रहते हैं। You keep remembering everyone, including your wife, children, uncles, and so on. बाकी इसी बाप को भूल जाते हो। As for the rest, you forget this very father. भूल जाते हो, तो फारकति दे देते हो। When you forget him, you leave him. अनिश्चय बुद्धि बन जाती। You become the ones with a doubting intellect. तुम्हारी युद्ध
इस बाप की याद में ही है। योर बैटल इज जस्ट इन रिमेम्बरिंग दिस फादर। जितना भी हो सके अंत समय आने से पहले पहले बाप को याद करते रहना। कीप रिमेम्बरिंग द फादर एज मच एज यू कैन बिफोर द एंड। यहाँ पर आकर के बैठने की भी आदत नहीं डालनी। डोंट फॉर्म द हैबिट ऑफ कमिंग एंड सिटिंग हियर ईदर। आज सुना कि बच्चे सवेरे सवेरे उठकर यहाँ हाल में आकर के बैठे थे। टुडे आई हर्ड दैट चिल्ड्रन वोक अप अर्ली इन द मॉर्निंग केम एंड सैट हियर इन द हॉल। बाबा अगर होते तो ऊपर छत पर बाहर की ठंडी हवा में ले जाते। Had Baba been present, he would have taken you to the roof or outside in a cool breeze. यहाँ आकर के बैठने की तो कोई जरूरत नहीं। There is certainly no need of coming and sitting here. बाहर भी घूमने फिरने जा सकते हो। You can even go to stroll outside. घूमते फिरते बाप को याद कर सकते हो। You can remember the father while walking and moving around. सवेरे के समय कोई डर आदि की बात नहीं होती है। There isn't anything to be frightened and so on in the morning. चोर डकैत भी सवेरे सवेरे भाग जाते हैं। The thieves and dacoits also run away in the morning. भूत प्रेत भी अमृत वेले नहीं काम करते। इवन गोस्ट्स एंड स्पिरिट्स डोंट कम टू पावर एट अमृत वेला। तो बाहर में जाकर के पैदल करो। सो गो फॉर अ वॉक आउटसाइड। आपस में यही बातें करते रहो। कीप टॉकिंग दिस इटसेल्फ टू ईच अदर। कि बाबा को ज्यादा से जास्ती कौन याद करता है। हु रिमेम्बर्स बाबा द मोस्ट। फिर बताना चाहिए कितना समय हमने याद किया और बाकी समय हमारी बुद्धि कहाँ गई? Then you should tell them how long you remembered Baba and where your intellect went for the rest of the time. इसको कहते हैं एक दो को ऊंच उठाना। This is called uplifting each other. नोट करो कि कितना समय बाप को याद किया। Note how long you remembered the father. बाबा की जो प्रैक्टिस है वो बच्चों को बताते हैं। He tells the children about Baba's practice. कौन से बाबा की? Of which Baba? है? ब्रह्मा बाबा की जो प्रैक्टिस है याद करने की वो बच्चों को बताते हैं। He tells the children about Brahma Baba's practice of remembrance. याद में तुम एक घंटा पैदल करो तो तुम बिल्कुल नहीं थकेंगे। If you walk for an hour in remembrance, you won't be tired at all. याद से तुम्हारे कितने पाप कट जाएंगे। So many of your sins will be destroyed through remembrance. चक्र को तो तुम जानते हो, रात दिन तुम्हारी बुद्धि में है कि अभी हम घर जावेंगे। उसके लिए हम पुरुषार्थ करते रहते हैं। कलयुग के मनुष्यों को तो जरा भी पता नहीं है। यू डू नो द साइकिल डे एंड नाइट यू हैव इन योर इंटेलेक्ट। वी विल गो होम नाउ। वी कीप मेकिंग पुरुषार्थ फॉर इट। द आयरनी ह्यूमन बीइंग्स डोंट नो इवन अ लिटिल अबाउट इट। मुक्ति होने के लिए जन्म जन्मांतर भक्ति करते रहते हैं। They keep doing bhakti for many births to attain mukti. कोई किसको जपेंगे? कोई किसको जपेंगे? Some will remember someone and some will remember someone else. अनेकों प्रकार की मतें हैं। There are many kinds of opinions. और तुम ब्राह्मणों की तो एक ही हिम्मत है। Whereas you Brahmins have only one opinion. जो ब्राह्मण बनते हैं उन सब के लिए है श्रीमत। There is श्रीमत फॉर ऑल दोज़ हू बिकम ब्राह्मिन्स।
तुम बाप की श्रीमत से देवता बनते हो। यू बिकम डीटीज बाय द फादर्स श्रीमत। श्रीमत सिर्फ बाप की गाई जाती है। श्रीमत इज सेड टू बी ऑफ द फादर अलोन। एक बाप ही श्री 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 108 है। ओनली द वन फादर इज श्री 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 108। क्योंकि 108 श्रेष्ठ बच्चों की माला बनाने वाला है। इट इज बिकॉज ही इज द वन हु फॉर्म्स द रोजरी ऑफ द 108 एलिवेटेड चिल्ड्रन। 108 श्रेष्ठ आत्माएं निकलती हैं, जो राजयोग सीख करके जन्म जन्मांतर के राजाएं बनती हैं। 108 एलिवेटेड सोल्स इमर्ज हु लर्न राजयोग एंड बिकम किंग्स फॉर मेनी बर्थ्स। ये श्रीमत अभी संगम युग पर तुम ब्राह्मणों को मिलती है। You Brahmins receive this Srimad now in the confluent age. Bhagwan hai nirakar. God is incorporeal. Krishna ko nirakar nahi kahenge. Krishna won't be called incorporeal. Krishna to sakar hai. Krishna is certainly corporeal. Krishna ka naam dalne se is badi bhool se kitni kharab avastha ho gayi. You have reached such a bad stage because of this grave mistake of adding Krishna's name. वो कृष्ण की गीता पढ़ते पढ़ते नीचे उतरते चले जाते। You keep degrading by studying the Gita of Krishna. अभी वो ही गीता बाप करेक्ट करके सन्मुख सुनाते हैं। Now the father corrects the same Gita and narrates it face to face. Baap Gita suna karke Rajyog sikhate hai. The father narrates the Gita and teaches Rajyog. Isse tum apna rajbhag lekar ke kitne unche bante ho. Through which you take your share of kingship and become so high. Vishu ke malik hi ban jate ho. You become the very master of the world. Bhakti marg ke saath se kitne dher ke dher hai. There are so many scriptures of the path of bhakti. Parantu kaam ka shastra to ek gita hai. However, there is just one gita which is a useful scripture. Wo shastra anek manushyon ke dwara gaye hue hai. Banaye hue hai. Those scriptures are narrated and written by many human beings. Aur Bhagwan to ek hi shastra hai. Srimad Bhagavad Gita. Whereas God narrates only one scripture, the Srimad Bhagavad Gita. जिससे भगवान आकर के राजयोग सिखाते हैं। God comes and teaches Rajyog through it. उसको गीता कहा जाता है। It is called Gita. ज्ञान का गीत है। It is the song of knowledge. अभी तुम वो गीत बाप से सुनते हो। Now you listen to that song from the father. इस बाप से तुम स्वर्ग का राज्य पाते हो। Through whom you receive the kingdom of heaven. फिर जिसने जिसने वो ज्ञान पढ़ा उसने लिया। Then all those who studied that knowledge took it. ड्रामा में उनका पार्ट है लेने का। They have the part to take it in the drama. जो जो यहाँ आते जाएंगे उनका मनुष्यों की लिखी हुई गीता रामायण आदि पढ़ना सब बंद हो जाएगा। All those who keep coming here will stop reading everything, the Gita, the Ramayana, etc. written by the human beings. तुम समझते हो कि वो सब भक्ति मार्ग है। अभी ज्ञान सुनाने वाला ज्ञान सागर एक ही बाप है। You understand that all that is the path of bhakti. Now, the one who narrates the knowledge, the ocean of the knowledge, is the one father alone. वो ड्रामा अपने अनुसार कलयुग के अंत और सतयुग के आज के संगम पर आते हैं। He comes in the confluence of the end of the Iron Age and the beginning of the Golden Age as per the drama plan. कोई भी बात में मुझे नहीं। Don't be confused regarding anything. तुम बच्चे जानते हो कि बाप इसमें आकर के पढ़ाते। यू चिल्ड्रन नो
द फादर एंटर्स हिम एंड टीचेस अस। और तो कोई ये पढ़ाई पढ़ाई नहीं सकता, इन सब का मुझे आकर के उद्धार करना। No one else can teach this study. I alone have to come to uplift all these souls. Third page of the Vani dated 11-6-1967. Geeta mein to sirf likha hai ki in sadhuon aaj ka uddhar karne mein aata hoon. It is just written in the Geeta, I come to uplift these stages and so on. Iska arth tab koi kisi ko batavenge nahi. No one will ever explain its meaning to anyone. क्यों नहीं बताते? Why don't they explain it? ये साधु संत महात्माएं, these sages, saints, great souls, गीता में जो लिखा हुआ है कि मैं साधुओं का भी उद्धार करने आता हूँ, it is written in the Gita, I come to uplift these sages too. इनकी भी रक्षा करने आता हूँ, I come to protect even them. परित्राणाय साधु नाम, दैट इज परित्राणाय साधु नाम। इसका अर्थ क्यों नहीं बताती? वाई डोंट दे एक्सप्लेन इट्स मीनिंग? इसलिए नहीं बताते कि वो खुद अपन को शिवोहम कह के बैठते हैं। दे डोंट एक्सप्लेन इट बिकॉज दे कॉल देमसेल्व्स शिवोहम। ये बात झूठी हो जाती है, जो स्वयं ही शिव परमात्मा है उनको कोई आकर के रक्षा करे, परित्राण करे, उद्धार करे, ये तो बात ही बुद्धि में नहीं बैठती। दिस कॉन्सेप्ट टर्न्स आउट टू बी फॉल्स, दैट समवन विल कम टू प्रोटेक्ट एंड अपलिफ्ट दोज़ हु देमसेल्व्स आर शिव द सुप्रीम सोल। दिस कॉन्सेप्ट डजंट सिट इन देयर इंटेलेक्ट एट ऑल। तो बात क्लियर नहीं करती। So they don't make it clear. अर्थ तो बहुत क्लियर है। The meaning is very clear. साधु संत आदि कोई भगवान नहीं है। The sages, saints and so on aren't gods. वो खुद ही मनुष्य है। They themselves are human beings. मनुष्य मनुष्य का कल्याण नहीं कर सकता, उद्धार कर ही नहीं सकता, बुद्धि को हरण करके ऊपर नहीं ले जा सकता। A human being can't benefit another human being, he can't uplift him at all, he can't abduct his intellect and take it above. उद्धार माना ही जो पतित बुद्धि है, पांच तत्वों की दुनिया में बुद्धि लगी हुई है, उसको पांच तत्वों की दुनिया से निकाल करके शांति धाम में ले जाना। The very meaning of उद्धार, that is uplift, is to take away the impure intellect engaged in the world of the five elements from that world to the abode of peace. उसको कहते हैं उद्धार करना। It is called uplifting it. उद्धार करने वाले को कहा जाता है उद्धार मूर्त। The one who uplifts others is called Uddhar Murt. वो तो मैं ही उद्धार करता हूँ। So I myself uplift them. साधु समाज है। There are the community of sages. वास्तव में तो साधुओं का president भी साधु सन्यासी होना चाहिए। Actually, the president of the sages should also be a sage or a sannyasi. परंतु अभी तो देखो उनका प्रेसिडेंट बना है। However, now look, he has become their president. जिसका नाम रखा है नंदा। He has been named Nanda. गुलजारी लाल नंदा। गुलजारी लाल नंदा। वो साधु और वो वाधु। They are sages, that is sadhu. Whereas he is a householder, that is vadhu. ये भी ड्रामे में नूद। This is also preordained in the drama. हम कोई से नफरत नहीं करते हैं, सच्ची बात बताते हैं। We don't hate anyone. We narrate the truth. ये तो समझा जाता है
कि भगवान वाच है। यू अंडरस्टैंड दैट इट इज भगवान वाच। ये आसुरी संप्रदाय है। दिस इज द डेमोनियक कम्युनिटी। तुमको भी कहते हैं कि तुम बड़े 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 बंदर थे। इट इज ऑल्सो सेड फॉर यू टू दैट यू आर वेरी बिग मंकी। सिर्फ विद्वान आदि को नहीं कहते। इट इज इन सेड ओनली फॉर द स्कॉलर्स एंड सो ऑन। बंदरों को अभी मंदिर लायक बनाता हूँ। Now I make the monkeys into the ones worthy of being worshipped in the temple. ये दादा भी कथाएं आज बहुत पढ़ते थे। This dada also used to read many stories etc. अभी तो तुम बच्चों की aim object सामने खड़ी हुई। Now the aim objective of you children is standing ahead. ये है ही नरसे नारायण बनने की सत्य कथा। This is certainly the true story of becoming Narayan from a man. इनकी कथा फिर भक्ति मार्ग में चलती है। Then his story is narrated in the path of bhakti. भक्ति मार्ग की रस्म चलती चली आती है। The customs of the path of bhakti continue to be practiced. अभी की ये सब रस्म रिवाज पूरी होने वाली है। All these customs and traditions are going to finish now. रावण राज्य पूरा हो जाएगा। The very kingdom of Ravan will end. तुम अभी भक्ति के आदि में थोड़े जाएंगे। You certainly won't go in the beginning of bhakti. तुम तो भक्ति का अंत करने वाले हो। In fact, you are the ones who put an end to bhakti. तुम तो समझाएंगे। You will surely explain. कि हम पहले क्या करते थे। What did we used to do earlier? हम भी भक्ति आदि पूजा आदि करते थे। We also used to do bhakti, worship, etc. अभी तो इससे नफरत आती है। Now we certainly hate it. ये सब बेवजह का काम है। All this is useless. बड़े बड़े आदमी देखने जाते हैं कि रावण को कैसे जलाते हैं। Even the big people go to see how Ravan is burned. परंतु ये दशलों वाला रावण कौन है जिसने राम से लड़ाई लड़ी थी, ये कोई की बुद्धि में नहीं। However, it isn't in anyone's intellect as to who Ravan, the one with 10 heads is, who fought with Ram. कोई बता ही नहीं सकते। तुम्हारी बुद्धि में तो बात आ गई है। No one can answer it at all. It has certainly come to your intellect. कि रावण कौन? As to who Ravan is. कौन है रावण के रूप? Who are the forms of Ravan? जरूर कहेंगे ये गुरु लोग। Definitely, it will be said these gurus. अब गुरु लोग चाहे ब्राह्मणों की दुनिया के हो, चाहे बाहर की दुनिया के हो, बेसिक नॉलेज में हो या एडवांस नॉलेज में हो, है तो रावण राज्य ना। वेल, बी इट द गुरुज ऑफ द ब्राह्मण वर्ल्ड, द आउटसाइड वर्ल्ड, द बेसिक नॉलेज और द एडवांस नॉलेज, इट इज सर्टेनली द किंगडम ऑफ रावण, इजंट इट? रावण का ही राज्य चलता है ना। द वेरी किंगडम ऑफ रावण कंटिन्यूज, इजंट इट? राम का राज्य तो नहीं है ना। इट डेफिनेटली इज इन द किंगडम ऑफ राम, इज इट? अभी राम का राज्य नहीं कहेंगे। नाउ इट वोंट बी कॉल्ड द किंगडम ऑफ राम। राम का राज्य और रावण का राज्य दोनों एक साथ एक समय नहीं हो सकते और एक स्थान पर नहीं हो सकते। Ram's kingdom and Ravan's kingdom both can't exist together at the same time and at the same place. जहाँ राम राज्य होता है वहाँ रावण राज्य नहीं। Ravan's kingdom doesn't exist where there is the kingdom of Ram. जहाँ राम राज्य है वहाँ सब सुखी होते हैं। Everyone is happy in Ram's kingdom. यथा राजा तथा प्रजा।
एज इज द किंग सो आर द सब्जेक्ट्स। रावण राज्य में एक सुखी होगा, 10 दुखी होंगे। इफ वन पर्सन इज हैप्पी इन रावण्स किंगडम अदर 10 विल बी सैड। तो कोई बता नहीं सकता कि ये रावण कौन है। सो नो वन कैन से हु दिस रावण इज। राम राज्य भी यहाँ और रावण राज्य भी यहाँ इस सृष्टि पर होता है। राम्स किंगडम एज वेल एज रावण्स किंगडम एग्जिस्ट्स हियर इन दिस वेरी वर्ल्ड। मनुष्यों की बुद्धि सारी मारी हुई। पीपल हैव लॉस्ट देयर सेंसेस कंप्लीटली। राजाओं के पास पैसे तो बहुत रहते हैं। द किंग्स डू हैव अ लॉट ऑफ मनी। दशहरा आदि में कितनी खुशी मनाते हैं। दे सेलिब्रेट सो मच हैप्पीनेस इन दशहरा एंड सो ऑन। जब से रावण को जलाते आते हैं दुख भी बहुत बढ़ता चला आता है। Sorrow has also increased a lot since people have started burning Ravan. उनका पुतला जलाते हैं। If someone's effigy is burned, तो बहुत दुखी हो जाते हैं, तो उसका पुतला जलाते हैं। Then people become very sad because of him. They burn his effigy. ऐसे ही। In the same way, रावण का पुतला कब जलाते हैं? When do they burn Ravan's effigy? तब से ये रस्म चली आती है। Since when is this custom practiced? क्या द्वापर के आज से ही पुतला जलाना शुरू कर दिया? Did they start burning his effigy since the very beginning of the copper age? द्वापर के आज में इतना दुख नहीं होता। There isn't so much sorrow in the beginning of the copper age. दुख बढ़ता है कलयुग में। Sorrow increases in the iron age. तो कलयुग से रावण का पुतला बनाते चले आते। So they start making Ravan's effigy since the Iron Age. जैसे जैसे दुख बढ़ता जाता है रावण की वृत्तियां बढ़ती जाती है, वैसे वैसे रावण का पुतला भी बड़ा बनाती जाती है। As sorrow keeps increasing, as the Ravan like attitude continues to increase, they keep making his effigies bigger. कुछ भी समझते नहीं है। दे डोंट अंडरस्टैंड एनीथिंग एट ऑल। अभी तुम तो समझते हो हम कितने बेसमझ थे। नाउ यू सर्टेनली अंडरस्टैंड हाउ इनसेंसिबल वी वेर। अभी समझदार बने। नाउ वी हैव बिकम सेंसिबल। रावण ने हमको बेसमझ बनाया था। रावण हैड मेड अस इनसेंसिबल। अभी तुम कहते हो बाबा हम तो लक्ष्मी नारायण जरूर बनेंगे। Now you say, Baba, we will certainly become Lakshmi Narayan. हम कोई कम पुरुषार्थ थोड़े ही करेंगे। We certainly won't make any less पुरुषार्थ। और ये स्कूल तो एक ही है। And this is the only school. पढ़ाई भी बहुत सहज है। The study is also very easy. बूढ़ी बूढ़ी माताएं भी यहाँ पढ़ाई पढ़ती। Even the old mothers study here. और कुछ नहीं याद कर सकती है तो बाप को तो याद कर सकती है। If they can't memorize anything else, they can at least remember the father, can't they? एक बाप की याद में ही यार परिपक्व हो जावे तो अंत में सब विषयों में पास हो जावेंगे। If they become firm only in the remembrance of the one father, they will pass in all the subjects in the end. याद से तुम क्या नहीं प्राप्त कर सकते हो? What can't you gain through remembrance? योग बल से विश्व की बादशाही गाई हुई है। It is said the emperorship of the world can be attained through the power of yoga. मुख से हाय राम तो कहती हो ना? You do say hi Ram through your mouth, don't you? बाबा भी बहुत सहज करके बताते। बाबा also makes it very easy and says, तुम आत्मा हो, अपने परमात्मा बाप राम को याद करो। You are a soul. Remember your supreme soul, the Father Ram. तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा? Your boat will go across. कहाँ से कहाँ चले जाएंगे? You will go from where to where? दुखधाम से शांति धाम सुखधाम जाएंगे. You will go to the abode of peace, the abode of happiness, from the abode of sorrow. और सब कुछ भूल जाओ. Forget everything else.
जो भी कुछ पढ़ा हुआ है वो सब भूल जाओ। फॉरगेट ऑल दैट यू हैव स्टडीड। बाप को याद करो। रिमेम्बर द फादर। तो बाप से जरूर वर्षा मिलेगा। देन यू विल सर्टेनली रिसीव द इनहेरिटेंस फ्रॉम द फादर। बाप की याद से ही पाप कट जाते है कितना सहज। Your sins are destroyed just by the father's remembrance. It is so easy. परंतु आप विचारी याद होनी चाहिए। However, it should be unadulterated remembrance. टूटने वाली याद नहीं होनी चाहिए। It shouldn't be the remembrance that breaks in between. बीच में दूसरे की याद इंटरफियर करती है। The remembrance of others interferes in between. वो माया की प्रवेशता नहीं होनी चाहिए। That shouldn't be that kind of Maya's entrance. Maya buddhi mein pravesh karti hai aur baap ki yaad tudwai deti hai. Maya enters your intellect and breaks the father's remembrance. Nahi to kitna sahaj hai. Otherwise, it is so easy. Kehte bhi hai ki sadaiv samjho hum prakruti ke beech mein sitara hai. He also says, always consider yourselves to be a star between your prakruti. तो जरूर आत्मा इतनी छोटी है। सो द सोल इज सर्टेनली सो स्मॉल। डॉक्टर्स लोग भी बहुत कोशिश करते हैं कि आत्मा को पकड़ के रखे। इवन द डॉक्टर्स ट्राई अ लॉट टू कैप्चर द सोल। परंतु वो तो बहुत सूक्ष्म है। बट इट इज वेरी सर्टेन। डॉक्टरों के यंत्रों से भी आत्मा पकड़ में नहीं आ सकती। द सोल कांट बी कैप्चर्ड बाय मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स ईदर। बाप भी वैसे ही बिंदी। द फादर इज ऑल्सो पॉइंट लाइक देन। वो अति सूक्ष्म है। ही इज एक्सट्रीमली सटल। कहते हैं ही सेस कि जैसे तुम साधारण हो जस्ट लाइक यू आर ऑर्डिनरी मैं भी तुमको साधारण टीचर होकर के पढ़ाता हूँ। आई ऑल्सो बिकम एन ऑर्डिनरी टीचर एंड टीच यू। इसको क्या पता इनको भगवान पढ़ाते होंगे। Who knows that God teaches you? कृष्ण अगर पढ़ाते होते तो अमेरिका जापान सारी दुनिया की तरफ चारों ओर से इंडिया में आ जाते। Had Krishna taught you, people from America, Japan and the entire world would have come to India from all the four directions. यहाँ कृष्ण नहीं पढ़ाते। कृष्ण doesn't teach here. कृष्ण तो सृष्टि का पहला पत्ता है। कृष्ण इज सर्टेनली द फर्स्ट लीफ ऑफ द वर्ल्ड। वो मनुष्य सृष्टि का पहला पत्ता है। ही इज द फर्स्ट लीफ ऑफ द ह्यूमन वर्ल्ड। वो रचना है। ही इज अ क्रिएशन। रचयिता बाप नहीं है। ही इजंट द क्रिएटर फादर। तो बाप कहते हैं सो द फादर सेस कि देखो कृष्ण के साथ तो सबका प्यार है। लुक एवरीवन डेफिनेटली लव्स कृष्ण। अभी तुम बच्चे जानते हो कि हम सो बन रहे हैं। नाउ यू चिल्ड्रन नो वी आर बिकमिंग लाइक हिम। कृष्ण तो प्रिंस है। कृष्ण इज सर्टेनली अ प्रिंस। और प्रिंस तो पहले पहले तुम सबको बनना है। इन एडिशन ऑल ऑफ यू हैव टू बिकम अ प्रिंस फर्स्ट। कृष्ण को अगर गोद में लेना चाहते हो इफ यू वॉन्ट टू टेक कृष्ण ऑन लैप तो फिर पुरुषार्थ भी करना पड़ेगा। यू विल ऑल्सो हैव टू मेक पुरुषार्थ। ये कोई बड़ी बात नहीं है। इट इजंट अ बिग थिंग। स्वर्ग का प्रिंस है। ही इज द प्रिंस ऑफ हेवन। तुम विश्व के मालिक बनते हो। वेयर एज यू बिकम द मास्टर ऑफ द वर्ल्ड। अभी इसीलिए बाप पढ़ाते हैं। This is why the father teaches now. बाप कहते हैं दुनिया की अब सब बातें छोड़ दो। The father says, leave all the worldly concepts now. ऐसे कभी नहीं समझो कि हमारे पास तो लाख करोड़ अरब है। Never think that you have hundred thousands, millions or billions of money. बल लाख है करोड़ है परंतु अंत में कुछ भी हाथ नहीं आवेगा। दो यू हैव हंड्रेड थाउजेंड और मिलियंस ऑफ मनी नथिंग विल बी ऑफ यूज एट द एंड।
किसकी दबी रही धूल में किसकी राजा था है? किसकी ले जाए चोटा किसकी आग जलाए? Someone's wealth will remain buried under soil. Someone's wealth will be seized by the king. Someone's wealth will be stolen by thieves, and someone's wealth will be burnt by fire. पेट में सिर्फ पाव भर आटा जाता है. Your stomach needs just 250 grams of flour. बाकी तो सब यहीं धरा रह जाएगा. Everything else will remain here itself. इसलिए अच्छी रीति पुरुषार्थ करो. This is why make पुरुषार्थ nicely. धन की ताकत लगाओ, धन की ताकत लगाओ. समय भी एक ताकत है, समय भी इसीलिए सेवा में लगाओ. Invest the power of the body, invest the power of wealth. Time is also a power. Invest even your time in the Ishwarya service. तो तुम्हारा पुरुषार्थ जरूर पक्का हो जाएगा. Then your पुरुषार्थ will certainly become firm. बाप के पास आते हैं तो बाप उलाना देते हैं. When they come to the father, he complains. कितने मास से तुम आते हो और बाप जिससे स्वर्ग की बादशाही मिलती है उससे तुम इतने लंबे समय से अभी तक मिले भी नहीं. You have been coming here for so many months and you didn't even meet the father from whom you received the emperorship of heaven for so long. कहते हैं बाबा हमको फलाना काम था. They say, Baba, we had so and so work to do. बाप कहते हैं, The father says, अगर तुम मर जाते तो फिर यहाँ कैसे आते? How would you come here if you died? यहाँ बहाना नहीं चल सकता है. You can't make excuses here. निश्चय बुद्धि नहीं बने. You didn't become the one with a faithful intellect. तब तो बाप के पास नहीं भागे. Only then you didn't run to him. अगर निश्चय बुद्धि बने होते तो बाप से बगैर मिले बगैर रह नहीं सकते. Had you become the one with a faithful intellect, you wouldn't have stayed without meeting him. बाप तो राजयोग सिखा रहे हैं और तुम अभी भी सीखते नहीं हो. The father is certainly teaching Rajyog and you don't study it even now. जिसने बहुत भक्ति की होगी, The one who would have done a lot of bhakti, उसको सात दिन में तो क्या एक सेकंड में तीर लग जाएगा. He won't take even 7 days, but a second to be shot by an arrow. बहुत भक्ति कल करने वालों का कुल ही अलग है. उनकी क्या पहचान है? The very clan of the ones who do a lot of bhakti is different. What is their indication? उनको दो शब्द भी सुनावेंगे. If you narrate even 2 words to them, तो खींचे चले आवेंगे. They will be attracted and will come. सेकंड में विश्व का मालिक बन सकते हैं. You can become the master of the world in a second. देखो ये खुद बैठे हैं ना. Look, he himself is sitting, isn't he? इनको विनाश का दिखाया. He was shown the visions of destruction. चतुर्भुज का रूप दिखाया. The form of the four-armed Vishnu. बस इनको समझ आ गई. And he understood. ओहो. ओहो. हम विश्व के मालिक बनते हैं. I become the master of the world. फौरन थूक डाला उस धंधे आदि को. He immediately renounced that business, etc. इन कौड़ियों के धंधे में क्या रखा है? What is left in this business of कौड़ीस? ये कौड़ियों का धंधा तो कोई काम का नहीं. This business of कौड़ीस is of no use. साक्षात्कार हुआ और जट छोड़ दिया. He had visions and he immediately left it. यहाँ तो तुम बच्चों की बुद्धि में है. Here you children have in your intellect. कि बाप आए. The father has come. साक्षात्कार की तो बात नहीं है.
इट सर्टेनली इजंट अबाउट द विजन्स. तुमने बुद्धि से साक्षात्कार किए. यू हैव हैड विजन्स थ्रू द इंटेलेक्ट. वो साक्षात्कार तो अल्पकाल के लिए होता है. दे हैव विजन्स फॉर अ शॉर्ट टाइम. बाप पूछते हैं. द फादर आस्क्स कि तुमको निश्चय कब हुआ. When did you have faith? तो कहते हैं 8 मास हुआ. Then they say it has been 8 months. अरे 8 मास तुमको निश्चय हुए हो गया और विश्व की बादशाही देने वाले से 8 मास तक तुम मिलने नहीं आए. अरे इट हैज बीन 8 months सिंस यू हैड फेथ एंड यू डिडंट कम टू मीट द गिवर ऑफ द एम्परशिप ऑफ द वर्ल्ड फॉर 8 months. ये कैसे हो सकता है. How is it possible? अगर निश्चय हो जावे. If someone has faith, तो मिले बगैर रह नहीं सकता है. He can't stay without meeting him. तो बाप बंदर खाते. So the father feels astonished. अच्छा बच्चों को विदाई. Farewell to the children. ओम शांति. ओम शांति.